क्या कर रहे हो तुम यहाँ पे जब तक अपने हमारे दोस्तों के साथ बैठे रहते हो? रात को मेरा फोन क्यों नहीं उठाया तुमने? क्यों नहीं उठाया? जवाब दो। तुम पार्लर वालर जाके आ रही हो क्या? नहीं तो क्यों? मेकअप किया है नहीं तो फिर इतनी सुंदर कैसे लग रही हो तुम यार? लोग हैं हमारे तुम ग्लो हो रही है तुम्हारी स्किन। रखते हैं। सच्ची? हाँ कोई बात नहीं बेबी, इट्स ओके। अच्छा तुम एंजॉय करो अपने दोस्तों के साथ, ठीक है? मैं बाद में मिलती हूँ। मुझे बताओ तुम क्या लगा रही हो, मैं भी लगाऊंगा। सही बताओ क्या लगाया? तुम्हारे प्यार का असर है बेबी। तुम एंजॉय करो अपने दोस्तों के साथ, Okay. ठीक है? बाय Bye. बाय बेबी। बाय। Women.